ब्रह्मांड क्या है? ब्रह्मांड सभी स्थान, समय, पदार्थ और ऊर्जा का योग है। इसमें वह सब कुछ शामिल है जो अस्तित्व में है, जैसे आकाशगंगाएं, तारे, डार्क मैटर और डार्क एनर्जी। वैज्ञानिकों का मानना है कि ब्रह्मांड लगभग 13.8 अरब साल पहले बिग बैंग से शुरू हुआ था। प्रेक्षणीय ब्रह्मांड, यह ब्रह्मांड का वह हिस्सा है जिसे हम देख सकते हैं, जो उस सीमा पर आधारित है कि प्रकाश बिग बैंग के बाद कितनी दूर तक यात्रा कर चुका है। प्रेक्षणीय ब्रह्मांड लगभग 93 बिलियन प्रकाश वर्ष चौड़ा है, हालांकि पूरा ब्रह्मांड कहीं अधिक विशाल हो सकता है। और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए कमेंट में यस लिखें और हमारे चैनल अनसॉल्व्ड स्पेस को सब्सक्राइब करें।